के कर्नाटका बुलेटिन में आपका स्वागत है। मैं अश्विनी आपके साथ। आइए एक नजर डालते हैं अब तक के मुख्य समाचारों पर। बीदर जिला प्रभारी मंत्री समाचारों का सिलसिला शुरू करते हुए देखते हैं समाचार विस्तार से। पहले समाचार स्थानीय। बीदर जिला प्रभारी मंत्री ईश्वर खंडे ने आज जिलाधिकारी कार्यालय में अधिकारियों की बैठक ली और विभिन्न विभागों का परिशीलन कर अधिकारियों को दिशा निर्देश जारी किए। इस अवसर पर एमएलसी अरविंद कुमार अरली, जिलाधिकारी गोविंद रेड्डी, सीईओ शिल्पा एम, एसपी चन्नबसवन्ना, जिला वन अधिकारी विनीता सहित अन्य अधिकारी आदि उपस्थित रहे। बैठक के बाद खंडे ने मीडिया से बात की। कैमरामैन संतोष ककवदेज। ತಯಾರುಮಾಡಿ ಅದನ್ನು ಅನುಷ್ಠಾನ ಮಾಡುವಂತ ಒಂದು ನಾವು ಯೋಜನೆಯನ್ನು ಹಾಕಿಕೊಂಡಿದ್ದೇವೆ. ಅದರಲ್ಲಿ ಇವತ್ತಿನ ಒಂದು ಸಭೆಯಲ್ಲಿ ಮೈಕ್ರೋದಲ್ಲಿ ಮ್ಯಾಕ್ರೋದಲ್ಲಿ, ಮೈಕ್ರೋ ಅಂದರೆ 70% ಆಯಾ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಶಾಸಕರು ಸಿ ಡಿ ಐ ಇಂಡೆಕ್ಸ್ ಪ್ರಕಾರ ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ಸೂಚ್ಯಂಕ ಏನಿದೆ ಆ ಸೂಚ್ಯಂಕದ ಪ್ರಕಾರ ಅನುದಾನ ಅವರಿಗೆ ಹಂಚಿಕೆ ಆಗ್ತದೆ. ಆಯಾ ಕ್ಷೇತ್ರಕ್ಕೆ ಏನೇನು ಅನುದಾನ ಹಂಚಿಕೆ ಆಗಿದೆ ಒಂದು ವಾರದ ಒಳಗಾಗಿ ಅವರು ಕ್ರಿಯಾಯೋಜನೆ ತಯಾರು ಮಾಡಿ ಅನುಮೋದನೆಗೆ ಜಿಲ್ಲಾಧಿಕಾರಿ ಕಚೇರಿಗೆ ಕಳಿಸಬೇಕು. ಮತ್ತು ಮ್ಯಾಕ್ರೋದಲ್ಲಿ ಅಂದರೆ ದೊಡ್ಡ ಕಾಮಗಾರಿಗಳೇನಿದೆ ಜಿಲ್ಲಾ ಮಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಅವು ಉಸ್ತುವಾರಿ ಸಚಿವರ ನೇತೃತ್ವದಲ್ಲಿ ಅವರ ಒಂದು ಮಾರ್ಗದರ್ಶನದಲ್ಲಿ ನಡೀತವೆ. ಎಲ್ಲರ ಸಲಹೆ ತೆಗೆದುಕೊಂಡು ನಾನು 116 ಕೋಟಿ ರೂಪಾಯಿ ಇವತ್ತು ಮ್ಯಾಕ್ರೋದಲ್ಲಿದೆ, ಸುಮಾರು 270 ಕೋಟಿ ರೂಪಾಯಿ ಮೈಕ್ರೋದಲ್ಲಿದೆ, ಒಟ್ಟಿಗೆ ಸುಮಾರು ಕಲ್ಯಾಣ ಕರ್ನಾಟಕ ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ಮಂಡಳಿಯಿಂದ ಇವತ್ತು 380 ಕೋಟಿ ರೂಪಾಯಿಯ ಕ್ರಿಯಾಯೋಜನೆ ಆದಷ್ಟು ಬೇಗ ತಯಾರು ಮಾಡಿ ನಾವು ಅದನ್ನು ಅನುಮೋದನೆ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ಅನುಷ್ಠಾನ ಮಾಡುವಂಥ ಕೆಲಸ ಮಾಡಬೇಕಾಗಿದೆ. ಹೀಗಾಗಿ ನಾನು ಅಧಿಕಾರಿಗಳಿಗೆ ಆದಷ್ಟು ಬೇಗ ತೀವ್ರಗತಿಯಲ್ಲಿ ಶಾಸಕರು ಪ್ರಸ್ತಾವನೆ ಕೊಡ್ತಾರೆ, ವಿಧಾನ ಪರಿಷತ್ತಿನ ಸದಸ್ಯರು ಕೊಡ್ತಾರೆ, ನಾನು ಎಲ್ಲವನ್ನೂ ಮ್ಯಾಕ್ರೋದಲ್ಲಿ ತೀರ್ಮಾನ ಆದಷ್ಟು ಬೇಗ ಮಾಡ್ತೇನೆ. ಏನು ಬೇಕಾಗಿದೆ, ಹೆಚ್ಚಿನ ಆದ್ಯತೆ ಶಿಕ್ಷಣಕ್ಕೆ ಕೊಡಬೇಕು ಅಂತ ಮಾಡಿದ್ದೇವೆ. ಇವತ್ತು ಶೈಕ್ಷಣಿಕ ಅಭಿವೃದ್ಧಿಯಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲಿ ಶಾಲಾ ಕೋಣೆಗಳು ಶಿಥಿಲವಾಗಿದ್ದಾವೆ ಆ ಶಾಲಾ ಕೋಣೆಗಳ ಮಂಜೂರಾತಿ ಇರ್ಬೋದು, ಆರೋಗ್ಯ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಇವತ್ತೇನು ಅವ್ರಿಗೆ ಏನು ಬೇಕಾಗಿರುವಂಥ ಸಲಕರಣೆಗಳಿರ್ಬೋದು, ಇವತ್ತು ಸಣ್ಣ ನೀರಾವರಿ ಯೋಜನೆಗಳಿರ್ಬೋದು, ರಸ್ತೆ, ಚರಂಡಿ, ಕುಡಿಯೋ ನೀರು, ಬೀದಿ ದೀಪ, ಅಂಗನವಾಡಿ ಕೇಂದ್ರಗಳು, ಇವೆಲ್ಲದರ ಅಭಿವೃದ್ಧಿಗೆ ಹೆಚ್ಚಿನ ಒಂದು ಆದ್ಯತೆ ಕೊಟ್ಟು ಸಮಗ್ರವಾದಂಥ ಬೀದರ್ ಜಿಲ್ಲೆಯ ಅಭಿವೃದ್ಧಿಗಾಗಿ ಈ ಒಂದು ಕಲ್ಯಾಣ ಕರ್ನಾಟಕದ ಪ್ರದೇಶಾಭಿವೃದ್ಧಿ ಮಂಡಳಿಯ ಅನುದಾನ ಉಪಯೋಗ ಮಾಡ್ತೇವೆ. ಆದಷ್ಟು ಈಗ ವಿಳಂಬ ಆಗಿದೆ, ಚುನಾವಣೆ ಆಯಿತು, ಸರ್ಕಾರ ರಚನೆ ಆಯಿತು, ಈಗ ನಮ್ಮ KKDB ಅಧ್ಯಕ್ಷರ ನೇಮಕಾತಿ ಆಗಿದೆ, ಹೀಗಾಗಿ ವಿಳಂಬ ಆದರೂ ಮಾರ್ಚ್ ಒಳಗಾಗಿ ಹೆಚ್ಚಿನ ಹೆಚ್ಚಿನ ಅನುದಾನ ಖರ್ಚು ಮಾಡುವಂಥದ್ದು, ಇದನ್ನು ಸದ್ಬಳಕೆ ಮಾಡುವಂಥ ಕೆಲಸ ನಾವು ಮಾಡ್ತೇವೆ ಅನ್ನುವಂಥ ಮಾತನ್ನು ಹೇಳಿಕೆ ಬಯಸ್ತೇವೆ. BJP ಸರ್ಕಾರದ ಅವಧಿಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಆಗಿಲ್ಲ, ಬರೀ 24% ಮಾತ್ರ ಸಾಧನೆ ಆಗಿದೆ, ಖರ್ಚೇ ಮಾಡಲಿಲ್ಲ, ಕ್ರಿಯಾಯೋಜನೆಯೂ ಸರಿಯಾದ ಸಮಯಕ್ಕೆ ಆಗಲಿಲ್ಲ. ಮತ್ತು ಇವತ್ತು ಸರಿಯಾಗಿ ಬೆಂಗಳೂರಲ್ಲಿ ಕೂತು 1500 ಕೋಟಿ ರೂಪಾಯಿ ಕ್ರಿಯಾಯೋಜನೆ ಮಾಡಲಾಗಿದೆ, ಅದು ಅನುಷ್ಠಾನಕ್ಕೆ ತರುವಂಥದ್ದು ಕಷ್ಟ. ಹೀಗಾಗಿ ಅದನ್ನು ಪುನಃ ಮತ್ತೆ ನಾವು ಆ ಕ್ರಿಯಾಯೋಜನೆ ನಾನು ಸಲ್ಲಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಹೀಗಾಗಿ ಈ ವರ್ಷ ಒಳ್ಳೆಯ ರೀತಿಯಿಂದ ಕಲ್ಯಾಣ ಕರ್ನಾಟಕ ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ಯೋಜನೆ ಅಡಿಯಲ್ಲಿ ಕಾಮಗಾರಿಗಳು ನಡೀತಾವೆ. ಇವತ್ತು ಮಳೆ ಆಗಿದೆ, ಖುಷಿಯ ಸಂಗತಿ ಎಲ್ಲ. ಇವತ್ತು ಬರ ಘೋಷಣೆ ಆಗಬೇಕು ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ಕೇಂದ್ರ ಮತ್ತು ರಾಜ್ಯ ಸರ್ಕಾರದ ಒಂದು ಮಾನದಂಡ ಇದೆ, ಆ ಮಾರ್ಗಸೂಚಿಯ ಪ್ರಕಾರ ಬರ ಘೋಷಣೆ ಆಗ್ತದೆ. ಇವತ್ತು ಆ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಇವತ್ತು ನಮ್ಮ ಕಂದಾಯ ಇಲಾಖೆ ಸಚಿವರು ಮಾನ್ಯ ಮುಖ್ಯಮಂತ್ರಿಗಳು ಸಭೆಯನ್ನು ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ನಾಳೆ ನಾಡಿದ್ದು ಬೆಂಗಳೂರಿನ ಸಭೆ ಮಾಡಿ ಎಲ್ಲ ಕಡೆಯಿಂದ ವರದಿಯನ್ನು ತರಿಸಿಕೊಂಡು ಇದು ಬರ ಎಲ್ಲಿ ಅವಶ್ಯಕತೆ ಇದೆ, ಎಲ್ಲಿ ಮಾಡಬೇಕು ಅಂತೇಳಿ ಮಾನದಂಡ ಇದೆ, ಆಯಾ ಕ್ಷೇತ್ರಗಳು ಬರ ಅಂತ ಘೋಷಣೆ ಮಾಡಿ ಪರಿಹಾರ ಉಪಾಯ ಏನು ಮಾಡಬೇಕಾಗಿದೆ ಯುದ್ಧೋಪಾದಿಯಲ್ಲಿ ಮಾಡುವಂಥ ಕೆಲಸ ನಮ್ಮ ಸರ್ಕಾರ ಮಾಡ್ತದೆ. ಬೀದರ್ ಮೇ ರವಿವಾರ ದೇರ್ ರಾತ್ 3 ಯಾ 4 ಬಜೆ ಸೇ ಮುಸಲಾಧಾರ ಬಾರಿಶ್ ಕಾ ಸಿಲ್ಸಿಲಾ ಶುರು ಹುವಾ ಜೋ ಆಜ್ ತಕ್ ಚಲ್ ರಹಾ ಹೈ. ಲಗಾತಾರ ಬಾರಿಶ್ ಕೆ ಕಾರಣ ಜನಜೀವನ ಅಸ್ತವ್ಯಸ್ತ ಹೋ ಗಯಾ ಹೈ. ಸುಬಹ ದೈನಿಕ ಕಾಮಕಾಜ್, ಸ್ಕೂಲ್ ಕಾಲೇಜ್ ಕೋ ಜಾನೆ ವಾಲೋ ಕೋ ಕಠಿನಾಯಿ
पेशाई शहर के प्रमुख सड़कों पर पानी जमा हो गया है, जिससे वाहनों को धीमी गति से चलाना पड़ रहा है। पिछले 24 घंटों में बीदर जिले में 35 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई है, जबकि बीदर तालुके में 82 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई है। चिटगुप्पा में 65 मिलीमीटर बारिश हुई। जिले के सभी तालुकों में बारिश हो रही है और किसान इससे खुश हुए हैं। जून और जुलाई के माह में भी जिले में अच्छी बारिश रही, लेकिन अगस्त के माह में बारिश नहीं होने से फसल सूख गए। इसको देखते हुए किसान संगठन बीदर सूखाग्रस्त घोषित करने की मांग कर रहे हैं। सोहेल खान की रिपोर्ट। बीदर में चीते की मृत्यु हुई है। बताया जा रहा है कि बावगी ग्राम के वन क्षेत्र में एक चीता मृत पाया गया। इस संबंध में बीदर जिला वन अधिकारी वनिता ने बताया कि चीते को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है, उसके बाद ही सही जानकारी मिल सकेगी। फिलहाल कुछ खास जानकारी उपलब्ध नहीं है। कैमरामैन संतोष का कवरेज। पोस्टमार्टम रिपोर्ट बंदे गोतल जस्ट प्रिलिमिनरी पोस्टमार्टम ओनली मेल लेपर्ड आक्चुअली मोस्टली डेथ 5-6 डेज बैक आगे सो 60% ऑफ द बॉडी फुल डीकंपोज आगे ಸೊ ಅದಕ್ಕೆ ಯಾವುದೇ ಇದು ಹಳೆ ಇದು ಏನು ನಮ್ಮ ಹೊನ್ನಿಕೆರೆಯಲ್ಲಿ ಕಂಡು ಬಂದಿದ್ದ ಅದೇ ಚಿತ್ತೇನಾ ಅಂತ ಈಗ ನಮಗೆ ಕಂಪೇರ್ ಮಾಡಿ ನೋಡೋಕ್ಕೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಕಷ್ಟವಾಗ್ತಾ ಇದೆ. ಸೊ ಒನ್ಸ್ ಪೋಸ್ಟ್ಮಾರ್ಟಮ್ ರಿಪೋರ್ಟ್ ಲ್ಯಾಬ್ ಅನಾಲಿಸಿಸ್ ಎಲ್ಲ ರಿಪೋರ್ಟ್ಸ್ ಎಲ್ಲ ಬಂದ ಮೇಲೆ ನಾವು ಎಕ್ಸಾಕ್ಟ್ಲಿ ಹೇಳಕ್ಕೆ ಆಲ್ಮೋಸ್ಟ್ ಲೈಕ್ ಅದೇ ಚಿತ್ತೆ ಇರಬಹುದು ಬಿಕಾಸ್ ಮೇಲ್ ಲೆಪರ್ಡ್ ಇದೆ. ಇದು ಈಗ ಏನು ಸತ್ತೋಗಿದೆ, ಈ ಲೆಪರ್ಡ್ ಕೂಡ ತುಂಬ ಯಂಗ್ ಅನಿಮಲ್ ಇದೆ, ಹೆಲ್ದಿ ಅನಿಮಲ್ ಇದೆ. ಸೊ ನಮ್ಮ ಹೊನ್ನಿಕೆರೆಯಲ್ಲಿ ಕಂಡು ಬಂದಿದ್ದು ಆಲ್ಮೋಸ್ಟ್ ಸೇಮ್ ಬಾಡಿ ಇದಂತಲೂ ಈಗ ಕಾಸ್ ಆಫ್ ಡೆತ್ ಈಗ ಪಾಯ್ಸನಿಂಗ್ ಇರ್ಬೋದು ಅಂತ ನಮ್ಗೆ ಅನಿಸ್ತಾ ಇದೆ. ಸೊ ಅದು ಒಂದ್ ಲ್ಯಾಬ್ ರಿಪೋರ್ಟ್ ಬರ್ಲಿ ಬಂದಿದೆ. ಈಗ ನಮ್ಗೆ ಎಕ್ಸಾಕ್ಟ್ಲಿ ಹೊನ್ನಿಕೆರೆನಲ್ಲಿ ಮಾತ್ರ ಈಗ ಕ್ಯಾಮರಾ ಟ್ರ್ಯಾಪ್ ಅಲ್ಲಿ ಈಗ ಇಮೇಜ್ ಅಂತಾನು ಸಿಕ್ಕಿದೆ. ಬೇರೆ ಕಡೆ ಚಿಂತೆ ಇದೆ ಅಂತಾರೆ, ಬಟ್ ಅದು ಆಕ್ಚುಲಿ ಕೆಲವೊಂದ್ಸತಿ ಹೈನಾ ಪಗ್ಮಾರ್ಕ್ಸ್ ಅಲ್ಲಿ ಕೂಡ ಈಗೇನು ಅಂದರೆ ಜನರು ಸ್ವಲ್ಪ ಕನ್ಫ್ಯೂಸ್ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ಅದು ಕೂಡ ಚಿಂತೆ ಅಂತ ಹುಮ್ನಾಬಾದ್ ಕಡೆಯೆಲ್ಲ ಹೇಳಿದ್ರು. ಬಟ್ ಆಕ್ಚುಲಿ ದಟ್ ಇಸ್ ನಾಟ್ ಚಿಂತೆ. ಸೊ ನನ್ನ ಪ್ರಕಾರ ಇದ್ದಿದ್ದಂತಲೂ ಒಂದೇ ಚಿಂತೆ ಹೊನ್ನಿಕೆರೆನಲ್ಲಿ. ಸೊ ಇದು ವೆದರ್ ದ ಸೇಮ್ ಅನಿಮಲ್ ಅನ್ನೋದು ಇನ್ನೊಂದು ಒಂದು 10 ಡೇಸ್ ವೈಟ್ ಮಾಡಿದ್ದು ನಾನು ಬಂದದ್ದು. रोकते हैं समाचारों का सिलसिला, लेते हैं छोटा सा ब्रेक, जल्द लौटेंगे ब्रेक के बाद। हिंदुस्तान के हर कोने में हम हैं मौजूद, 24 घंटे हालात पर गहरी नजर, खबरों से जुड़े चुपते सवाल और आपको दिखाता है धार्मिक, सामाजिक, राजनीतिक, लोकल और इंटरनेशनल न्यूज की सबसे बेहतर कवरेज, जो आपको रखती है हर पल बाखबर। देश और दुनिया भर की खबर के लिए देखते रहें केपी न्यूज 24/7। नूर एजुकेशन ट्रस्ट बीदर की ओर से चलाए जाने वाला नूर एमएड एंड बीएड कॉलेज बीदर, रिकॉग्नाइज्ड बाय एनसीटीई दिल्ली एंड एफिलिएटेड टू गुलबर्गा यूनिवर्सिटी गुलबर्गा। एडमिशन आर ओपन फॉर द एकेडमिक ईयर 2022-23। विशेषज्ञ और सक्षम शिक्षकों द्वारा शिक्षा प्राप्त करने के लिए नूर एमएड एंड बीएड कॉलेज में दाखिला लें और शांत वातावरण में शिक्षा प्राप्त करें। बीदर शहर में बेहतर शिक्षा का एकमात्र केंद्र नूर एमएड एंड बीएड कॉलेज, शाहपुर गेट बीदर। फोन नंबर्स 9994528-3920, 8482127। शहर बीदर में अनमोल ग्रुप ऑफ रेस्टोरेंट्स की ओर से रॉयल अनमोल फैमिली रेस्टोरेंट और अनमोल रेस्टोरेंट के जरिए लोगों को स्वादिष्ट खानों के जरिए बेहतरीन सेवाएं प्रदान करने के झंडे गढ़ने के बाद अनमोल रेस्टोरेंट के मालिकों ने अब शहर बीदर के लोगों की सेवा के लिए कदम आगे बढ़ाते हुए अब शहर बीदर के सबसे व्यस्त इलाके में एक शानदार फंक्शन हॉल अनमोल पैलेस बनाया है। शहर के हैदराबाद रोड पर स्थित ये शानदार अनमोल पैलेस फंक्शन हॉल अपने बेहतरीन लोकेशन, बेहतरीन वातावरण और अपनी खूबसूरती के कारण सबके आकर्षण का केंद्र बन गया है। यहाँ पर खूबसूरत हॉल, दूल्हा दुल्हन के लिए खूबसूरत स्टेज, खुला और हवादार डाइनिंग हॉल उपलब्ध है और साथ ही यहाँ पर अलहदा वेस्ट सेक्शन और वीआईपी सेक्शन भी मौजूद है। अपने बच्चों की शादी, वलीमा और दूसरे फंक्शंस के लिए आज ही दौड़े चले आइए। याद रखिए, अपने सभी प्रकार के फंक्शंस को यादगार बनाने का केंद्र है
प्रोप्रिएटर अब्दुल खालिद और मोहम्मद बशारत अहमद की शानदार पेशकश अनमोल पैलेस फंक्शन हॉल। यहां पर बुकिंग शुरू हो गई है, फौरन आइए और फंक्शन हॉल बुक करवाइए। एड्रेस नियर APMC वेजिटेबल मार्केट, हैदराबाद रोड, बीदर 585403। बुकिंग करने और अधिक जानकारी के लिए इस नंबर पर संपर्क करें 8310357864। हिंदुस्तान के हर कोने में हम हैं मौजूद, 24 घंटे हालात पर गहरी नजर, खबरों से जुड़े चुपते सवालात, और आपको दिखाता है धार्मिक, सामाजिक, राजनीतिक, लोकल और इंटरनेशनल न्यूज की सबसे बेहतर कवरेज, जो आपको रखती है हर पल बाखबर। देश और दुनिया भर की खबर के लिए देखते रहें KP News 24/7। ब्रेक के बाद स्वागत है आपका, देखते हैं आगे के समाचार। मध्यम और बड़े उद्योग मंत्री MB पाटिल के नेतृत्व में कर्नाटक प्रदेश कांग्रेस कमेटी KPCC अभियान पैनल ने आगामी लोकसभा चुनाव की तैयारी शुरू कर दी है। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी AICC के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और KPCC अध्यक्ष DK शिवकुमार के साथ विचार विमर्श के बाद अभियान समिति की वर्तमान गतिविधियों पर असंतोष व्यक्त करते हुए पाटिल ने लोकसभा चुनाव के लिए इसे पूरी तरह से सक्रिय करने का वादा किया है। वह KPCC कार्यालय के भारत जोड़ो हॉल में अभियान समिति के पदाधिकारियों को एकजुट करने के लिए आयोजित एक समारोह में बोल रहे थे, जिन्होंने 10 मई के विधानसभा चुनाव के दौरान प्रयास किए थे, जिसमें कांग्रेस के 135 सीटें जीतकर प्रचंड बहुमत दर्ज की गई। उन्होंने पदाधिकारियों को लोगों को पार्टी की गारंटी देने का निर्देश दिया, जिसमें सत्ता में आने की 3 महीने के भीतर 4 प्रमुख वादों को लागू करना शामिल था। मंत्री ने कहा कि लंबित युवा निधि गारंटी को जल्द ही लागू किया जाएगा। पाटिल ने पदाधिकारियों को पार्टी की प्रतिबद्धता को मान्य करने के लिए आगामी चुनाव के दौरान राज्य में कम से कम 20 लोकसभा निर्वाचन क्षेत्रों को सुरक्षित करने की चुनौती दी। प्रधानमंत्री मोदी पर हमला करते हुए उन्होंने कहा कि कांग्रेस ने पिछले 75 वर्षों में भारत को आकार देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, जो मोदी के 9 साल के कार्यकाल के दावे के विपरीत है। उन्होंने कहा, मोदी ने विदेशी बैंकों में जमा काला धन लाने और हर नागरिक के बैंक खाते में 15 लाख रूपये जमा करने का अपना वादा पूरा नहीं किया। पाटिल ने भारत के स्वतंत्रता संग्राम और उसके बाद के राष्ट्र निर्माण प्रयासों का समर्थन करने के कांग्रेस के शानदार इतिहास को रेखांकित किया। मोदी सहित भाजपा नेताओं को पहले यह समझना चाहिए, जवाहरलाल नेहरू सहित कांग्रेस नेताओं ने सार्थक कार्यों के माध्यम से देश को नई ऊंचाइयों पर पहुंचाया है। उन्होंने बताया कि देश में 95% बांध कांग्रेस प्रशासन के तहत बनाए गए थे। कर्नाटक के उपमुख्यमंत्री DK शिवकुमार की भारतीय जनता पार्टी BJP नेताओं BC पाटिल और नरसिम्हा नायक राजू गौड़ा के साथ बातचीत की तस्वीरों ने 2024 से पहले BJP नेताओं को लुभाने की कांग्रेस की अटकलों के बीच राज्य में राजनीतिक विवाद पैदा कर दिया है। बेंगलुरु के JW मेरिट होटल में अभिनेता सुदीप के जन्मदिन समारोह के दौरान पाटिल और गौड़ा के साथ बात करते हुए शिवकुमार की तस्वीरें व्यापक रूप से साझा की गई, जिससे अफवाहें फैल गई कि भाजपा के कुछ नेता पाला बदलने पर विचार कर रहे हैं। यशवंतपुर के विधायक ST सोमशेखर, RR नगर के विधायक N मुनिरत्ना, KRपुरम के विधायक बिरती बसवराज और यल्लापुर के विधायक शिवराम हेब्बार के कांग्रेस में जाने की अफवाहें पहले से ही हैं। हालांकि शोरपुर विधानसभा क्षेत्र के पूर्व विधायक राजू गौड़ा और हिरेकेरूर विधानसभा क्षेत्र के पूर्व विधायक BC पाटिल ने दावों का खंडन किया है। कोई ऑपरेशन नहीं है, मुझे कोई बीमारी नहीं है और कोई परेशानी भी नहीं है। कल सुदीप का जन्मदिन था, हम सभी JW मेरिट होटल में इसका जश्न मनाने के लिए एक साथ थे। वहां जाते ही मेरी मुलाकात BC पाटिल से हुई और हम चुनाव के बाद विभिन्न मुद्दों पर चर्चा कर रहे थे। DK शिवकुमार भी पहुंचे। इस कार्यक्रम में हुई कई अभिनेता निर्देशक मौजूद रहे, क्योंकि यह हम में से कुछ ही राजनेता थे, इसीलिए हमने दोस्ताना तरीके से बात की। मेरे पास पार्टी छोड़ने का कोई कारण नहीं है और कठिन समय में मैं इसके साथ खड़ा रहूंगा। तमिलनाडु के CM MK स्टालिन के बेटे उदयनिधि स्टालिन द्वारा सनातन धर्म को लेकर दिए गए विवादित बयान के खिलाफ पूरे देश में विरोध जारी है। भाजपा ने इस बयान पर विपक्षी दलों के इंडिया अलायंस की मंशा पर ही सवाल खड़े कर दिए। वहीं अब कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के बेटे और कर्नाटक सरकार में मंत्री प्रियांक खड़गे ने इशारों में उदय स्टालिन का समर्थन कर दिया है। जब कर्नाटक सरकार में मंत्री प्रियांक खड़गे से उदय स्टालिन द्वारा सनातन पर दिए विवादित बयान को लेकर सवाल किया गया,
तो उन्होंने कहा, कोई भी धर्म जो समानता को बढ़ावा नहीं देता या आपके इंसान होने की गरिमा सुनिश्चित नहीं करता वह धर्म नहीं है। मेरे अनुसार कोई भी धर्म जो समान अधिकार नहीं देता या आपके साथ इंसानों जैसा व्यवहार नहीं करता वह बीमार के समान ही है। उदयनिधि साले ने सनातन धर्म की तुलना मलेरिया, डेंगू और कोरोना वायरस से करते हुए इसे खत्म करने की बात कही। अब इस पर कांग्रेस नेता केसी वेणुगोपाल ने भी रिएक्शन दिया है। उन्होंने कहा कि सर्वधर्म संभाव कांग्रेस की विचारधारा है। हालांकि उन्होंने दूसरी लाइन में ये भी कह दिया है कि सभी राजनीतिक दलों को अपनी बात कहने का हक है। वक्त एक और छोटे से ब्रेक का, जल्द लौटेंगे ब्रेक के बाद। हिंदुस्तान के हर कोने में हम हैं मौजूद, 24 घंटे हालात पर गहरी नजर, खबरों से जुड़े चुपते सवाल, और आपको दिखाता है धार्मिक, सामाजिक, राजनीतिक, लोकल और इंटरनेशनल न्यूज की सबसे बेहतर कवरेज, जो आपको रखती है हर पल बाखबर। देश और दुनिया भर की खबर के लिए देखते रहें केपी न्यूज 24/7। नूर एजुकेशन ट्रस्ट बीदर की ओर से चलाए जाने वाला नूर एमएड एंड बीएड कॉलेज बीदर, रिकॉग्नाइज्ड बाय एनसीटीई दिल्ली एंड एफिलेटेड टू गुलबर्गा यूनिवर्सिटी गुलबर्गा। एडमिशन आर ओपन फॉर द एकेडमिक ईयर 2022-23। विशेषज्ञ और सक्षम शिक्षकों द्वारा शिक्षा प्राप्त करने के लिए नूर एमएड एंड बीएड कॉलेज में दाखिला लें और शांत वातावरण में शिक्षा प्राप्त करें। बीदर शहर में बेहतर शिक्षा का एकमात्र केंद्र नूर एमएड एंड बीएड कॉलेज, शाहपुर गेट बीदर। फोन नंबर्स 9945283920, 8482127। शहर बीदर में अनमोल ग्रुप ऑफ रेस्टोरेंट्स की ओर से रॉयल अनमोल फैमिली रेस्टोरेंट और अनमोल रेस्टोरेंट के जरिए लोगों को स्वादिष्ट खानों के जरिए बेहतरीन सेवाएं प्रदान करने के झंडे गढ़ने के बाद अनमोल रेस्टोरेंट के मालिकों ने अब शहर बीदर के लोगों की सेवा के लिए कदम आगे बढ़ाते हुए अब शहर बीदर के सबसे व्यस्त इलाके में एक शानदार फंक्शन हॉल अनमोल पैलेस बनाया है। शहर के हैदराबाद रोड पर स्थित ये शानदार अनमोल पैलेस फंक्शन हॉल अपने बेहतरीन लोकेशन, बेहतरीन वातावरण और अपनी खूबसूरती के कारण सबके आकर्षण का केंद्र बन गया है। यहाँ पर खूबसूरत हॉल, दूल्हा दुल्हन के लिए खूबसूरत स्टेज, खुला और हवादार डाइनिंग हॉल उपलब्ध है और साथ ही यहाँ पर अलहदा वेस्ट सेक्शन और वीआईपी सेक्शन भी मौजूद है। अपने बच्चों की शादी, वलीमा और दूसरे फंक्शंस के लिए आज ही दौड़े चले आइए। याद रखिए, अपने सभी प्रकार के फंक्शंस को यादगार बनाने का केंद्र है प्रोप्रिएटर अब्दुल खालिद और मोहम्मद बशारत अहमद की शानदार पेशकश अनमोल पैलेस फंक्शन हॉल। यहाँ पर बुकिंग शुरू हो गई है, फौरन आइए और फंक्शन हॉल बुक करवाइए। एड्रेस नियर एपीएमसी वेजिटेबल मार्केट, हैदराबाद रोड बीदर, 585403। बुकिंग करने और अधिक जानकारी के लिए इस नंबर पर संपर्क करें, 8310357864। हिंदुस्तान के हर कोने में हम हैं मौजूद, 24 घंटे हालात पर गहरी नजर, खबरों से जुड़े चुपते सवाल, और आपको दिखाता है धार्मिक, सामाजिक, राजनीतिक, लोकल और इंटरनेशनल न्यूज की सबसे बेहतर कवरेज, जो आपको रखती है हर पल बाखबर। देश और दुनिया भर की खबर के लिए देखते रहें केपी न्यूज 24/7। ब्रेक के बाद स्वागत है आपका, देखते हैं आगे के समाचार। आरडीपीआर मंत्री प्रियांक खड़गे ने शनिवार को भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव संगठन बीएल संतोष पर उनके हालिया दावे को लेकर निशाना साधा कि 40 से 45 कांग्रेस नेता उनके संपर्क में थे। बीजेपी नेता पर निशाना साधते हुए प्रियांक ने संतोष को एक महीने में कम से कम 4 कांग्रेस विधायकों को तोड़ने की चुनौती दी। बीएल संतोष को चुनौती, हम एक दिन नहीं
एक महीना देंगे यह दिखाने के लिए कि क्या हमारी सरकार को उखाड़ फेंका जा सकता है या हिलाया जा सकता है। इन सबके अलावा एक और चुनौती यह है कि एक सप्ताह के भीतर भाजपा विधायक दल के नेता और उच्च सदन में विपक्ष के नेता का चयन करके दिखाया जाए कि आप में इस चुनौती को स्वीकार करने का साहस और शक्ति है, मंत्री ने ट्वीट किया। बाद में मीडिया से बात करते हुए प्रियांक ने कहा कि बीजेपी सभी राज्यों में ऑपरेशन लोटस का धंधा चला रही है। प्रियांक ने कहा, संतोष को जवाब देना चाहिए कि पैसा कहां से आ रहा है। उन्होंने कांग्रेस सांसद राहुल गांधी पर निशाना साधते हुए एक मीम ट्वीट करने के लिए भी भाजपा पर निशाना साधा। कांग्रेस कर्नाटक में विफल रही है, अपना वंशवाद दूर करो, बीजेपी कर्नाटक ने ट्वीट किया था। बीजापुर में सांसद रमेश जिगजिंगे ने कहा कि मैं आजीवन कांग्रेस विरोधी रहा हूं, कांग्रेस का विरोध करते करते बड़ा होते हुए राजनीति में आया हूं। वह हर में पत्रकारों से बात कर रहे थे। उन्होंने कहा कि हमेशा से कांग्रेस का विरोध करता आ रहा हूं और दल बदल के राजनीति क्यों करूं और न ही कांग्रेस में शामिल होने का इरादा है। बीजापुर से फेरोज शेख की रिपोर्ट। गणेश चतुर्थी नजदीक है और बृहद बेंगलुरु महानगर पालिका बीबीएमपी ने प्लास्टर ऑफ पेरिस पीओपी से बनी मूर्तियों की बिक्री और निर्माण पर सख्त प्रतिबंध लगा दिया है। नियमों का उल्लंघन करने पर निर्माताओं पर भारी जुर्माना लगाया जाएगा। बीबीएमपी प्रमुख तुषार गिरिनाथ ने बेंगलुरु इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई कंपनी लिमिटेड बेस्कॉम और बेंगलुरु वाटर सप्लाई एंड सीवेज बोर्ड बीडब्ल्यूएसएसबी के अधिकारियों के साथ बैठक की, क्योंकि शहर में विभिन्न स्थानों पर मूर्तियां स्थापित की जाएंगी। बीबीएमपी ने सड़कों पर परेशानी मुक्त उत्सव मनाने का निर्देश दिया। नगर निकाय ने यह भी कहा कि यह सुनिश्चित करेगा कि त्योहार पर्यावरण के अनुकूल तरीके से हो और यदि उत्सव दिशा निर्देशों का उल्लंघन करता है तो कार्यवाही की जाएगी। इसी बीच उन्होंने त्योहार के दौरान शहर भर में बैनर और फ्लैग्स पर भी सख्त प्रतिबंध लगा दिया। बेंगलुरु में अनधिकृत फ्लैग्स बैनर और होर्डिंग्स पर पहले से ही प्रतिबंध है। बीबीएमपी ने मूर्तियों के विसर्जन के दौरान व्यवस्था के लिए कई अन्य विभागों को भी निर्देश दिए। आमतौर पर घरों में स्थापित की जाने वाली छोटी मूर्तियों के लिए मोबाइल टैंक उपलब्ध कराए जाएंगे। हालांकि बड़ी मूर्तियों का विसर्जन सैंकी झील, हलासुरू झील, येदियुर झील, आगरा झील और हेबाल झील में किया जाएगा। मूर्ति विसर्जन के सुचारू जुलूस के लिए निम्नलिखित झीलों पर विशेष व्यवस्था आदि की जाएगी। नागरिक निकाय ने कहा कि सार्वजनिक रूप से पटाखे फोड़ने पर भी प्रतिबंध लगा हुआ है। कर्नाटक में चित्रदुर्गा के पास राष्ट्रीय राजमार्ग 48 पर सोमवार तड़के एक कार के खड़े ट्रक से टकरा जाने से चार लोगों की मौत हो गई और तीन बच्चे घायल हो गए। पुलिस के अनुसार मृतकों की पहचान 40 वर्षीय शमशुद्दीन, 37 वर्षीय मल्लिका, 42 वर्षीय खलील और 13 वर्षीय तबरेज के रूप में हुई है। दुर्घटना में घायल हुए तीन अन्य नागरिक रेहान और रहमान का इलाज चल रहा है। चित्रदुर्गा में उन्होंने दुर्घटना सुबह करीब 7:45 की बताई जा रही है और पुलिस अभी तक ये सत्यापित नहीं कर पाई है कि पीड़ित एक ही परिवार के थे या नहीं। चित्रदुर्गा के पुलिस अधीक्षक धर्मेंद्र कुमार मीणा ने कहा कि कार बहुत तेज गति से जा रही थी और NH-48 के कैरिजवे के बाहर खड़े ट्रक से टकरा गई। चार की मौके पर ही मौत हो गई। तीन यात्री जिनमें सभी बच्चे थे दुर्घटना में बच गए, मीणा ने कहा। सत्यापन की प्रक्रिया जारी है। जो बच्चे बच गए वे कुछ भी कहने में असमर्थ हैं क्योंकि वे सदमे में हैं। फिर से एक नजर आज के केपी न्यूज के कर्नाटक बुलेटिन में आज इतना ही। देखते रहिए केपी न्यूज 24/7। धन्यवाद।